नजरिन कराम असलकुम उर्दू टीचर में आपको खुश हमदीद कहते हैं और मुख्तर से लेक्चर के साथ मैं शरीफ चतराली आपकी खिदमत में हाजिर हूँ आज की वीडियो में हम मुख्तर तौर पर बात करेंगे रजत पसंदी के हवाले से सबसे पहले इस लफ्स के मानी जानने की कोशिश करते हैं रजत पसंदी के लफ्ज़ी मानी की बात करें तो रुजत वापसी को कहा जाता है और पसंदी पसंद करना चाहना यानी वापसी को पसंद करना इसके मानी ये बनते हैं कि जो लोग आ, वापस चले जाते हैं माजी की तरफ और माजी को पसंद करते हैं तो उसे रजत पसंदी कहा जाता है अब इस टर्म को या इस अला को हम आ, तीन तरीक़ों से या तीन जावियों से जानने की कोशिश करेंगे परखने की कोशिश करेंगे उसमें सबसे पहला जाविया जो है इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू है यानी इस्लाम में रजत पसंदी जो है वो कैसा है और दूसरा जो है वो बेवामी जो मैार है या बनवामी जो सोच है उसको सामने रख कर हम रजत पसंदी को परख सकते हैं और इसकी वजाहत कर सकते हैं या इसको जानने की कोशिश कर सकते हैं और तीसरा जो जाविया है वो अदब को सामने रख कर यानि अदबी रजत पसंदी है अदब को सामने रख कर हम इसको इसकी वजाहत अगर करें या इसको देखें तो फिर वो हम कहेंगे कि ये अदबी रजत पसंदी है तो आगाज़ करते हैं सबसे पहले इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से जानने की कोशिश करते हैं कि इस्लाम में रजत पसंदी कैसी है जिस तरह मैंने आपको बताया कि रजत पसंदी जो है वो माजी परस्ती को कहते हैं या माजी में जाने को या माजी को फ़ॉलो करने को कहते हैं तो मुसलमान बेसिकली माजी को फॉलो करते हैं जैसे हमारे प्यारे नबी का जो दौर था सबसे ज़रीन दौर था सबसे शानदार दौर था और हमारे लिए एक मुकद्दस दौर था तो ज़ाहिर है हम उस दौर को फॉलो करेंगे उसमें जो जो कुछ होता था उसको अपनाने की हम कोशिश करेंगे और जब हम अपने नबी के फरमान की बात करें तो उनका भी यही कहना था उनका भी यही कौल था कि सबसे बेहतरीन जो दौर है जो जी वो मेरा ये दौर है क्योंकि ज़ाहिर है उस ज़माने में जो मुसलमान थे वो सच्चे मुसलमान थे पक्के मुसलमान थे उनमें जो जज्बा था इस्लाम के लिए मुसलमानों के लिए हमारे नबी के लिए तो जाहिर है हम तो उसका मुकाबला नहीं कर सकते यानी जिस तरह वो जिहाद करते थे और सब कुछ जो कुर्बान करते थे यहाँ तक के घर में अपने लिए कुछ भी नहीं छोड़ते थे और उनके घर में जो कुछ होता था वो ला के हमारे नबी पर निछावर करते थे और इस शान से देते दे थे कि अकल दंग रह जाए तो सबसे ज़रीन दौर जो है बे, बेहतरीन दौर हमारे नबी का दौर है और हमारे नबी के मुताबिक उसके बाद जो दौर आया वो ताबिन का दौर है और फिर उसके बाद तबाह ताबैं का जो दौर है वो अच्छा दौर था बेहतरीन दौर था तो एज़ ए मुस्लिम ज़ाहिर हम उस दौर को पसंद करेंगे और हमारे नबी के दौर में जो कुछ हो रहा था हम उसको फॉलो करेंगे और कोशिश करेंगे कि जो जो कुछ हमारे नबी की सुन्नत है जो वो करते थे हम भी वही करें तो इस सोच को सामने रखें तो हम मुसलमान जो हैं रजत पसंद हैं यानी माजी को पसंद करते हैं मतलब ये हुआ कि इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से रजत पसंदी जो है वो बुरी चीज़ नहीं है बल्कि अच्छी चीज़ है अच्छी चीज़ इसलिए है कि जो लोग उस दौर की सादगी को पसंद करते हैं उस दौर की सादगी को फॉलो करते हैं और हमारे नबी की जो सुन्नत थी उसको उसकी तकलीद करते हैं उस अमल करते हैं वो बहुत ही पुरसकून ज़िंदगी गुजारते हैं बहुत से लोग ऐसे हैं जो सौ फ़ीसद तो नहीं कर सकते कह सकते लेकिन किसी न किसी हद तक जितना पॉसिबल हो आ, वो उस दौर की पैरवी करते हैं उसी तरह सादगी से ज़िंदगी गुजारते हैं उसी तरह सादा खुराक खाते हैं और उसी तरह उनके दिल में आ, बिल्कुल उसी तरह तो नहीं कह सकते लेकिन फिर भी उनकी कोशिश होती है कि हमारा जज्बा जो है आ, उन लोगों की तरह हो जो उस ज़माने में थे तो इस चीज़ को सामने रख कर हम ये कह सकते हैं कि इस्लाम में जो है रजत पसंदी जो है बुरी बात नहीं है अच्छी बात है और दूसरा जो जाविया है जिस तरह मैंने शुरू में बताया कि वो आ, बनलगवामी तौर पे जो तरक्की पसंद ख़ुद को कहते हैं उनके नज़दीक रजत पसंदी जो है वो बुरी चीज़ है और इसकी मिसाल मैं आपको दे दूं कि जब दहशत गर्दी रूज पर पहुंच गई थी और अमेरिका और उसके जो इतिहादी हैं नेटो फोर्सेस हैं उन्होंने इरादा किया था बल्कि पक्का इरादा पक्का फैसला कर लिया था कि हम दहशत गर्दों को ख़त्म करेंगे और दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग लड़ेंगे उस जमाने में उनके सामने जो क़वत थी यानी तालिबान की जो क़वत वो उनको जिन नामों से याद करते थे उनमें रजत पसंदी भी शामिल थी शामिल था जैसे वो इंतहा पसंद कहते थे बुनियाद परस्त कहते थे और रजत पसंद वो कहा करते थे तालिबान को मतलब यह है कि तालिबान जो थे उन्होंने 1400 साल पहले का जो दौर था हमारे नबी का दौर उसमें ज़ाहिर है मुकम्मल शरीयत थी और शरीयत के मुताबिक सज़ाएं होती थी शरीयत के मुताबिक हुकूमत होती थी और शरीयत के मुताबिक फैसले होते थे तो तालिबान ने भी कोशिश की कि हम भी उसी तरीके से जो है फैसले करें उसी तरीके से सजाएं और जजाएं दें तो इसीलिए इनको भी रजत पसंद कहा गया कि ये जो हैं बुनियाद परस्त हैं यानी माजी परस्त हैं और इन पर ये भी इल्ज़ाम लगाया कि ये लोग जो है इंसान को तरक्की देना नहीं चाहते ये इंसान को उसी तरह पत्थर के दौर में धकेलना चाहते हैं और इंसानों को बर्बाद करना चाहते हैं इंसानों को कत्लेम करना चाहते हैं इंसानों का तो इस किस्म के मुख्तफ इल्ज़ाम लगाए गए कहने का मकसद ये है कि ये जो बेवामी तौर पर जो सोच है जो फ़िक्र है इसमें भी रजत पसंदी के लिए जगह नहीं है यानी रजत पसंदी को पसंद नहीं किया जाता अब आते हैं अदब की तरफ और आसान अल्फाज में सादगी के साथ अख्तिसार के साथ अगर हम इस लफ्ज़ को जानने की कोशिश करें या इस टर्म को इस इस्तिलाह को समझने की कोशिश करें तो दो टर्म्स हमारे सामने आते हैं एक तरक् पसंदी और दूसरा जो है यही रजत पसंदी तो तरक् पसंद जो हैं वो चाहते हैं कि वो माजी के जो रिवायात हैं माजी परस्ती है या बुनियाद परस्ती है उसको हटा के उसको जहन से निकाल कर इंसानों की तरक्की के लिए वो सोचें और वो अपडेट चाहते हैं वो तरक्की चाहते हैं वो नयापन चाहते हैं जिद्दत चाहते हैं और याद रखें जो मैंने बिन लक्वामी तौर पे जो बात की है कि जो मुमालिक हैं जिन्होंने तालिबान के ख़िलाफ़ जंग का आगाज़ किया था और तालिबान को उन्होंने रजत पसंद कहा था या बुनियाद परस्त कहा था तो उन्होंने भी ख़ुद को तरक् पसंद का नाम दिया था उन्होंने कहा था कि हम जो हैं तरक्की पसंद हैं हम अपडेटेड हैं हम लोगों को तरक्की देना चाहते हैं इंसानियत की फलाह के लिए काम करना चाहते हैं और ये लोग जो हैं ये रजत पसंद हैं ये बुनियाद परस्त हैं ये इंतहा पसंद हैं ये तरक्की करना नहीं चाहते ये लोगों को फिर माजी की तरफ़ धकेलना चाहते हैं इनका जहन जो है माजी में अटका हुआ है ये रिवायत के पीछे पड़े हुए हैं ये कुछ नया बर्दाश्त नहीं कर सकते नया कर नहीं सकते और नया नई सोच इनके दिल में इनके जहन में नहीं आती और जो इस्लामिक पॉइंट व्यू से भी इस्लामिक पोईंग जो पॉइंट ऑफ व्यू है उसके मुताबिक भी जो जो लोग कदामत को पसंद नहीं करते जो लोग माजी को ज़्यादा पसंद नहीं करते वो ख़ुद को तरक् पसंद कहते हैं ये नहीं कह सकते कि वो लोग जो हैं सच्चे है सच्चे मुसलमान नहीं हैं या उनकी सोच ठीक नहीं है लेकिन एक नज़रिया होता है उनका उनका नज़रिया ये होता है कि उस ज़माने में जो था वो हालात के मुताबिक था जैसे वो हालात थे उनके मुताबिक वो ज़िंदगी गुजारते थे और आजकल का जो दौर है ये उनसे मुख्तल है इसलिए हमें जो है ना मौजूदा दौर के तकाज़ों को सामने रखते हुए जो ज़िंदगी है उसको इसके मुताबिक ढालनी चाहिए तो अदब की हम बात करें तो उसमें भी तरक्की पसंदी है बिन बेवामी जो सोच है उसमें भी तरक्की पसंदी मौजूद है और इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो उसमें भी तरक् पसंदी मौजूद है तो चूँकि ज़्यादातर हमारा जो ताल्लुक़ होता है वो अदब से होता है और जो मैंने दीगर जावियों से इसको देखने की कोशिश की है तो वो सिर्फ मैं आप लोगों को समझाने के लिए मैंने सई की है कोशिश की है कि ताकि हम इस चीज़ को गहराई से समझ पाएँ अदब की हम बात करें तो जिस तरह मैंने आपको बताया कि दो तहरीकें हैं वैसे तहरीकें तो काफ़ी ज़्यादा हैं लेकिन ये एक दूसरे के तकरीबन यूँ कह सकते हैं कि रजत पसंदी को समझने के लिए तरक् पसंदी को भी समझना ज़रूरी है जिस तरह तरक् पसंद अदीब हैं या जो तहरीक है इसमें उन्होंने कोशिश की थी कि हम अदब को जो है रिवायत पसंदी से या जिस तरह पहले शायरी होती थी या नसर लिखा जाता था उससे अदब को आज़ाद करें आज़ाद करके अदब ऐसा अदब तख्लीक करें जिसमें इंसानों की तरक्की के लिए बात की जा सके आ, और जिसमें इंसान को कोई ना कोई फ़ायदा पहुँचे और हम जो है इंसानों की बात करें इंसान की तरक्की के लिए बात करें तो उसको उस तर्स को या उस तहरीक को तरक्की पसंद कहते हैं और इसके मुकाबले में ये जो मैं बता रहा हूँ रजत पसंदी जो है इसमें कदीम ज़माने को पसंद किया जाता है इसमें रिवायात की पास्ारी की जाती है इसमें माजी परस्ती की जा, जा की जाती है इसमें जो है जो अदीब हैं जो राइटर हैं उनकी कोशिश होती है कि हम अपने अकाबरीन की पैरवी करें उनकी तकलीद करें और जो जिद्दत है जो तरक़ी पसंदी है इसको हम इग्नोर करें तो नतीजा ये है कि यानी सिंपल अल्फाज में हम कह दें तो तरक्की पसंद ही जिद्दत को पसंद करता है और रुजत पसंद ही माजी को पसंद करता है अब ये भी एक सवाल यहाँ पे उठता है कि इसमें से बेहतर कौन सा है आ, किसे हम परफेक्ट कह दें और किसे हम किस करार दे दें तो आ, बात यह है कि हम दोनों को कह सकते हैं कि दोनों करमत हैं अगर कोई रजत पसंद है तो उसकी अपनी खूबियाँ हैं और अगर कोई जिद्दत पसंद है तरक्की पसंद है तो उसके अपने फ़ायदे हैं और इंसान को बेसिकली आज़ादी हासिल है कि वो क्या सोचता है और क्या करना चाहता है क्योंकि किसी की सोच पर और ख़ास कर अदब में तो किसी की सोच पे या किसी के ख्याल पे या किसी की राय पे कभी भी कदम नहीं लगाया जा सकता और अगर कोई कदम लगाया जाए और उस कदर और उस पाबंदी की वजह से जो अदब तख्लीक हो जाए तो उस अदब का कोई फ़ायदा नहीं होता वो अदब जो है वो उस मुसन्फ़ के ख्याल नहीं होते हैं बल्कि वो पाबंदी की वजह से जो है उससे कहलवाए गए होते हैं उसमें ना असर होता है ना उसकी आ, मैं कहता हूँ कोई खूबी होती है ना उसका कोई फ़ायदा होता है फ़ायदा तब होता है जब एक मुसनफ़ को मकमल तौर पर आज़ादी दी जाए कि वो आज़ादी के साथ अपने ख्याल का इजहार करें तो उस अदब में असर भी होता है और वो अदब जो है अदब भी कहलाता है तो कोई रजत पसंद है तो वो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक उसी तरीके से अदब तख्लीक़ करता है और जो तरक्की पसंद हैं वो अपने तौर पे अपनी मर्ज़ी से अपनी सोच के मुताबिक अदब तखलीक करते हैं तो दोनों ही अच्छे भी हैं और दोनों ही काबिल कबूल भी हैं और असल बात यह है कि किस में कितना खलूस है किस में कितनी ईमानदारी है उसी को देखा जा सकता है बाकी हर किस्म के ख्याल जो है इंसान के जहन में आते रहते हैं कोई किस को फॉलो करता है कोई किस को फॉलो करता है और इसी तरीके से अदब तख्लीक़ होता जाता है तो नाजरीन कराम ये थी हमारी आज की वीडियो मुझे उम्मीद है कि आपने कुछ ना कुछ नया जरूर सीखा होगा और मुझे इंतज़ार रहेगा कि इस हवाले से कोई आपका कोई आपकी कोई राय हो या कोई तजवीज़ हो तो ज़रूर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा और अगर इसमें कोई आपको लगता है कि मैंने इस टर्म की वजाहत में कोई गलती की है वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं नेक्स्ट चैप्टर नेक्स्ट लेक्चर में इंशाल्लाह इसी हवाले से एक अपडेट लेक्चर में दूंगा उसमें जो है आपकी जो राय होगी या आपकी तरफ से दी गई मालूम होंगी उसके मुताबिक फिर मैं दूसरा जो लेक्चर होगा वो डिलीवर करूँगा बहुत शुक्रिया जी अल्लाह हाफि